नमस्कार, आपको सुंदर स्वास्थ्य चैनल में बहुत बहुत स्वागत। आज हम बात करेंगे बर्फ या हिचकियाँ होने का कारण क्या रहता है। दूसरा चीज़ जानेंगे कि इसके लिए क्या सब प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। तीसरा चीज़ है कि अगर हम लोग का हिचकियाँ हो रहा है तो हम क्या सब चीज़ नहीं करना चाहिए। लेकिन अब तक अगर आप हमारे चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। भूलिएगा मत बेल आइकन में क्लिक करने के लिए। बेल आइकन में क्लिक करने से आपको नोटिफिकेशन मिल सकता है हमारे अपकमिंग वीडियोस का, और आप हमारे वीडियोस में लिंक रह सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि हिचकियाँ होने का कारण क्या रहता है। तो पहला कारण है, अगर आप सोडा या कोल्ड ड्रिंक्स ज़्यादा पिएंगे तो आपका हिचकियाँ होते हैं। दूसरा चीज़ है, अगर आपके स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार का खराबी है तो आपका हिचकियाँ होता है। तीसरा चीज़ है, अगर आपको किसी भी खाने से एलर्जी रहता है तब भी आपको हिचकियाँ होती हैं। चौथा चीज़, अगर आप किसी भी चीज़ को आर्टिफिशियल एडिक्टिव्स में है तो आपको हिचकियाँ होती हैं। पांचवा चीज़ है, अगर आपका कॉन्स्टिपेशन हुआ है तब भी आपका हिचकियाँ होती हैं। तो अब हम जानेंगे कि इसके लिए क्या सब प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। तो पहला प्रिवेंटिव मेजर है, जब आप कुछ खाना खाते हैं तो उस समय आप धीरे धीरे खाइए तो आपका डाइजेशन ठीक रहता है और आपका हिचकियाँ नहीं होंगे। दूसरा चीज़ है, पानी पीने के समय धीरे धीरे पीजिए, तुरंत ना पीजिए और खड़े होके तो कभी भी ना पिए। तीसरा चीज़ है, जब आप ब्रीदिंग कर रहे हैं तो आप डीप ब्रीथ लीजिए, उसके बाद ब्रीथ आउट कीजिएगा। चौथा चीज़ है, आप खाने का पोर्शन डिवाइड कर लीजिए। अगर आप दिन भर 3 बार खाते हैं तो 3 बार को आप 6 या 7 को डिवाइड कर लीजिए, तो आपका डाइजेशन ठीक रहेगा और आपका कभी भी हिचकियाँ नहीं होंगे। चौथा चीज़ है, अगर आप ठीक समय और ठीक पोस्चर में बैठकर खाना खाते हैं और या पानी पीते हैं तब भी आपका हिचकियाँ नहीं होते हैं। और आप हर समय एक्सरसाइज कीजिए। एक्सरसाइज करने से आपका हिचकियाँ नहीं होते हैं और आपका शरीर सुस्त रहता है। लास्ट चीज़ है, जब भी आप खाना खाते हैं तो तुरंत ना सोइए। तुरंत सोने से आपका डाइजेशन ठीक नहीं होता है और आपका स्वास्थ्य खराब होता है। तो उस समय आप अगर वज्रासन में बैठेंगे तो आपका डाइजेशन ठीक रहेगा और जितना भी गैस निकलना होगा वो निकल जाएगा। तो अब हम जानेंगे कि अगर हम लोग का हिचकियाँ हो रहा है तो उस समय क्या सब नहीं करना चाहिए। तो पहला चीज़ है, आप उस समय कभी भी बाहर का खाना मत खाइए, तेल का बना हुआ चीज़ मत खाइए। और चौथा चीज़ है कि आप फास्ट फूड का खाना बंद कर लीजिए। पांचवा चीज़ है, जब आपका हिचकियाँ ज़्यादा हो रहा है तो आप दूध के रिलेटेड कोई भी खाना मत खाइएगा। फाइबरस फूड जैसे तरबूज, ककड़ी, गाजर, टमाटर, यही सब खाना भी मत खाइएगा। पांचवा चीज़ है, आप गैस होने के समय कभी भी अंदर गैस को बंद करके मत रखिएगा। बंद करके रखने से आपका शरीर अस्वस्थ होता है। शेष चीज़ है, जब आपका हिचकियाँ ज़्यादा हो रहा है तो आप च्युइंगम मत खाइए, तब आप सुस्त रहेंगे। और एक चीज़ है, जब आपका ज़्यादा हिचकियाँ हो रहा है तो आप सिगरेट भी मत पीजिएगा। सिगरेट पीने से आपका स्वास्थ्य खराब होता है। तो आज के लिए इतना ही, आपके साथ फिर मिलेंगे। लेकिन अब तक अगर आप हमारे चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। भूलिएगा मत बेल आइकन में क्लिक करने के लिए। बेल आइकन में क्लिक करने से आपको नोटिफिकेशन मिल सकता है हमारे अपकमिंग वीडियोस का, और आप हमारे किसी भी वीडियो को मिस ना करें। रहती हूँ, नमस्कार।